ओए छोटू इधर आजा। अरे यार, लगता है मैडम मुझे बुला रही है। मैं अभी मैडम के पास जाता हूँ। हाँ बोलिए मैडम, अब क्या काम है? अरे वो टेबल पर बर्फी रखी है, वो लाना। ओके मैडम, अभी लेकर आता हूँ। मैं यूं गया और यूं आया। अरे बाप रे, ये क्या है? जाने दो, मुझे क्या लेना देना। मुझे तो मैडम को बर्फी देने जाना है। अरे हाँ, ये रही बर्फी। अभी इस बर्फी को उठाकर मैडम के पास लेकर जाता हूँ। ये लीजिए मैडम, आपकी बर्फी। अब फटाफट ये बर्फी खा लेती हूँ। अरे मैडम जी, थोड़ी बर्फी मुझे भी खाने को दे दो। नहीं, मैं नहीं दूंगी। ठीक है मैडम, आपकी मर्जी। मैं तो सो जाता हूँ। अरे कामचोर फिर से सो गया।